हेलो गाइस, हम इस वीडियो में आपको ट्रक का चीट कोड देंगे। आपको अगर ट्रक का चीट कोड चाहिए तो आप आर के गेमर्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो पर लाइक कीजिए और हम अगली वीडियो में आपको डायनासोर का चीट कोड भी देंगे। आप 10,000 कमेंट करेंगे तो हम आपको डायनासोर का चीट कोड देंगे। और हम अब देखो, हम ट्रक का चीट कोड आपको बताने वाले हैं। ट्रक का चीट कोड है 1212 1212। हम डायल करेंगे इंडियन बाइक 3D गेम में ट्रक आ जाएगा। आप ट्रक देख सकते हो, ये ट्रक है। इसमें हम आपको बैठ कर भी दिखा देते हैं। ये बिल्कुल रियल चीट कोड है। इसमें आप कुछ भी ट्रक को कैसे भी चला सकते हो आपकी इच्छा अनुसार। ये आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।